ऐसे गांव के एक लड़के ने अपने गांव का नाम रोशन किया। दरअसल ये लड़का बचपन से फ्रूट कटिंग सीखना चाहता था, लेकिन शहर इतना दूर था कि ये लड़का अकेले शहर नहीं जा सकता, क्योंकि शहर में फ्रूट कटिंग सिखाया जाता है। फिर इस लड़के ने सोचा शहर में तो नहीं जा सकता हूँ, लेकिन अपने गाँव में तो सीख सकता हूँ। फिर ये लड़का कुछ फ्रूट लाकर फ्रूट कटिंग करने लगा, लेकिन इस लड़के ने ऐसा फ्रूट कटिंग किया कि गाँव के जितने लोगों ने देखा सभी हंसने लगा, क्योंकि ये लड़का पहली बार में फ्रूट कटिंग नहीं कर पा रहा था। लेकिन इस लड़के ने अपनी हिम्मत नहीं हारी और हर रोज कुछ न कुछ फ्रूट कटिंग करने लगा। फिर एक दिन शहर के एक आदमी ने देखा इस लड़के का फ्रूट कटिंग और इस लड़के को ले गया एक फ्रूट कटिंग स्किल कंपटीशन पर। वहाँ पर ये लड़का थोड़ा नर्वस था, लेकिन इस लड़के ने वहाँ पर ऐसा चीज बनाया देखने के बाद आपको भी हैरान कर देगा। उससे पहले है मेरे महादेव, जो मेरे प्यारे दोस्त ने लाइक सब्सक्राइब और कमेंट में हर हर महादेव लिखता है, उसे कठिन परिस्थिति में सहायता करना प्रभु, आपसे यही मेरी प्रार्थना है। वहाँ पर इस लड़के ने इतनी सुंदर फ्रूट कटिंग किया कि इसे फर्स्ट प्राइज मिल गया।